नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पे। आज हम बात करेंगे पंचायत सचिव की भर्ती की। पंचायती राज विभाग ने पंचायत सचिव की 239 पोस्ट के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिए हैं। अभ्यर्थी पंचायती राज विभाग की साइट पर जाकर एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। साइट पर जाकर आपको एडमिट कार्ड पर क्लिक करना होगा। उसके बाद एडमिट कार्ड फॉर टाइपिंग टेस्ट ऑफ पंचायत सेक्रेटरी पर क्लिक करें। पोस्ट सेलेक्ट करने के बाद कैंडिडेट नेम में अपना नाम और फादर के कॉलम में फादर का नाम डालकर सर्च करें। डाउनलोड एडमिट कार्ड पर क्लिक करें और अपना मोबाइल नंबर डालें और उसके बाद एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लें। साइट का लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में डाल दिया है। धन्यवाद।